हाय फ्रेंड्स, इंडिया की फार्मेसी यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं ड्राई कफ का इलाज करने के लिए मशहूर ऐसे फेनेरेक्स डीएक्स सिरप का रिव्यू बताऊंगा। दोस्तों, बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का यह कफ सिरप है जो आपकी गले की खराश, सूखी खांसी, ड्राई कफ का इलाज करने के लिए बहुत ही फायदेमंद है। दोस्तों, मात्र सिर्फ 108 रुपये में मिलने वाला ये प्रोडक्ट अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो सूखी खांसी का इलाज आसानी से हो सकता है। इसके साथ साथ अगर गले में खराश है तो उसे आप निजात पा सकते हो। देखिए, मेरे हाथ में ये 100 ml की बोतल है फेनेरेक्स डीएक्स, जो भी फेंसिटी डीएक्स जैसी पैकिंग है, बढ़िया क्वालिटी का लेबलिंग है, शेड्यूल्ड जी ड्रग है, डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन अनिवार्य है, टेस्ट एक्सीलेंट है, रिजल्ट बेमिसाल है और जेनरिक है। दोस्तों, ये जेनरिक प्रोडक्ट आप आसानी से कम रेट में खरीद सकते हैं। जेनरिक स्टोर्स से आप इसे खरीद सकते हैं या फिर किसी भी केमिस्ट के पास पैसे कम करने की डिमांड कर सकते हैं। हालांकि ये आपकी और केमिस्ट की जो रिलेशन है उसके ऊपर निर्भर करता है कि केमिस्ट पैसा कम करे या ना करे। कोई कंपल्सरी नहीं कि पैसा कम ही करेगा सामने वाला व्यक्ति। दोस्तों, अमेजिंग प्रोडक्ट है अमेजिंग का, जो खांसी का इलाज करने के लिए बहुत ही फायदेमंद है। कुछ प्रिकॉशन है, जैसे कि मैंने इसे कहा, ये शेड्यूल जी ड्रग है, आपको डॉक्टर की सलाह से इस्तेमाल करना चाहिए। प्रेगनेंसी में इस्तेमाल ना करें। जो भी मदर्स ब्रेस्ट फीडिंग करती है बच्चों को, वे इस्तेमाल ना करें। डोज ज़्यादा ना ले क्योंकि शरीर में कंपन होने की समस्या हो सकती है। 5 ml 4 बार ठीक रहेगा या फिर 3 बार ठीक रहेगा, जैसे डॉक्टर आपको प्रिस्क्राइब करे, चेक करके बता दे। फेनेरेक्स डीएक्स सिरप इस्तेमाल करने से पहले अच्छे से बोतल हिलाकर इस्तेमाल करना चाहिए। इसे बच्चों से दूर रखिएगा। बच्चों को इसे देने से पहले डोज कैलकुलेट करें। मैंने जो डोज बताई है अडल्ट के लिए है, बच्चों के लिए डोज नहीं है, क्योंकि वेट और आयु के हिसाब से डोज बदलता है। डॉक्टर की सलाह से इस्तेमाल करना फायदेमंद रहेगा। बच्चों से दूर रखना चाहिए क्योंकि बच्चे इसकी टेस्ट बढ़िया होने के कारण पूरी की पूरी बोतल ख़त्म कर सकते हैं, इसलिए बच्चों से इसे दूर रखना चाहिए। और इस्तेमाल करने के बाद अच्छे से बोतल का ढक्कन ठीक से लगाना चाहिए। ये तो रही सामान्य बात, मगर याद करके दे रहा हूँ, क्षमा करना, बार बार वही चीज़ मैं रिपीट कर रहा हूँ। अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो लाइक शेयर करना ना भूलिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।